तो ये मीशो से हमने मंगाया था, ये वॉल वाला हुक है, ये काफ़ी ज़्यादा हमें अच्छा लग रहा था। ये इसका प्राइस है 385 रुपया और इसमें हमें लटकाना था वो जो हैंगिंग फ्लावर पॉट नहीं आते, वो अभी मेरे ख़्याल से जो अनबॉक्सिंग की 8 या 9 वीडियो में हमने वो वीडियो बनाई है, उसको भी देख सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा अच्छा था वो, 200 रुपये में हमें 6 मिला था और ये हमें 385 में 8 मिला था। तो अगर आपको ये चाहिए होगा तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, अगर नहीं होगा तो आप फिर इंस्टाग्राम पे हमें डीएम कर दीजिएगा, हम इसका लिंक शेयर कर देंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।